आजकल टाइफाइड फीवर के बहुत ज्यादा पेशेंट्स डायग्नोज हो रहे हैं और लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसे कोरोना वायरस से लिंक करना शुरू हो गए हैं कि जिसे कोरोना वायरस है उसे टाइफाइड फीवर भी होगा। हालांकि ऐसा नहीं है। आप लोगों को हो सकता है याद हो कि पिछले साल टाइफाइड का जो बैक्टीरिया है साल्मोनेला टाइफी, उसका एक ऐसा स्ट्रेन डिस्कवर हुआ था जो कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट था। मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट का मतलब ये है कि बहुत सारी ऐसी दवाइयां जो कि हम पहले टाइफाइड में इस्तेमाल कर लिया करते थे वो अब उसके अगेंस्ट इफेक्टिव नहीं रही थी और चंद एक दवाइयां, सिर्फ एक या दो ऐसी दवाई रह गई थी जो कि उस स्ट्रेन के अगेंस्ट इफेक्टिव थी और वो हम इस्तेमाल कर रहे थे। उस वक्त कोरोना वायरस नहीं था और सिर्फ ये टाइफाइड था। अभी कोरोना वायरस भी आ गया है लेकिन टाइफाइड का वो स्ट्रेन भी वैसे का वैसे ही मौजूद है और वो